देखो बच्चों, बुग्गू और डुग्गू मछली पकड़ने जा रहे हैं। बुग्गू तो पहले पहले निकल गया और डुग्गू उसके पीछे पीछे जा रहा है। सारे मछलियां भी आ गए हैं बच्चों, देखो। और बुग्गू डुग्गू बातें कर रहे हैं कि कौन मछली पकड़ता है। हमारा बुग्गू ने तो जाल भी फेंक दिया और बुग्गू के जाल में मछली फंस भी गई और डुग्गू के जाल में भी मछली फंस गई। अब देखते हैं आगे क्या होता है बच्चों। अरे हमारा बुग्गू तो बोल रहा है अब मेरी बारी है। हमारा बुग्गू ने तो जाल भी फेंक दिया बच्चों, ये देखो। हमारे बुग्गू का जाल में अभी क्या फंसता है, चलो देखते हैं। अरे हमारे बुग्गू के जाल में तो क्रैब फंस गया बच्चों, लेकिन ये तो फिश नहीं होता बच्चों। अब बुग्गू क्या करेगा? बुग्गू को तो क्रैब मिल गया है। अरे बुग्गू का क्रैब तो गाड़ी के पास आ गया, गाड़ी के ऊपर आ गया। अरे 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 अरे, बुग्गू का क्रैब तो भाग रहा है। अरे बुग्गू का क्रैब तो भाग गया बच्चों। अब क्या करेगा बुग्गू? प्लीज लाइक, शेयर अब एंड डुग्गू ने कहा, सब्सक्राइब। डुग्गू बोल रहा है कि उसकी बारी है। अब डुग्गू अपना जाल फेंकने के लिए रेडी हो चुका है। देखो बच्चों, डुग्गू ने तो अपना जाल फेंक भी दिया फिर से। अरे डुग्गू को तो फिर से मछली मिला बच्चों। देखो डुग्गू का मछली तो ग्रीन कलर का है। ये डुग्गू तो पूरा खुश हो रहा है, पर लगता है बुग्गू नहीं हो रहा है। बुग्गू मांग रहा है फिर से फिशिंग रॉड। लगता है इस बार बुग्गू फिर से करेगा फिशिंग। चलो डुग्गू का मछली वो रख दे रहा अपने ट्रक पे। ये देखो बुग्गू ने फेंका, देखते हैं बुग्गू को क्या मिलता है। अरे बुग्गू को तो कुछ नहीं मिला। अब क्या करेगा बुग्गू? लगता है बुग्गू और एक बार ट्राई करना चाहता है। चलो देखते हैं क्या होता है डुग्गू प्लीज के लाइक, साथ। शेयर एंड सब्सक्राइब। बुग्गू तो और एक बार फेंकने के लिए रेडी है। देखो बुग्गू ने फिर से फेंका। चलो देखते हैं बुग्गू को इस बार कुछ मिलता है या नहीं। अरे बुग्गू को तो इस बार भी कुछ नहीं मिला। अरे बुग्गू का तो लगता है लक बहुत खराब है। अब डुग्गू फिशिंग रॉड ले रहा है उससे। देखते हैं डुग्गू को कुछ मिलता है या नहीं। डुग्गू ने तो फिशिंग रॉड फेंक भी दिया। अरे डुग्गू को तो फिर से मछली मिल गया बच्चों, ये कैसे हो रहा है? बुग्गू को मछली मिल ही नहीं रहा और डुग्गू तो मछली पे मछली लिए जा रहा है। अरे डुग्गू ने तो अपना मछली रख भी दिया ट्रक पे। प्लीज लाइक, शेयर अब एंड क्या करेगा सब्सक्राइब। बुग्गू? बुग्गू भी रेडी है फेंकने के लिए, लेकिन बुग्गू को फिर कुछ नहीं मिला। अरे डुग्गू को तो फिर मिल गया मछली। अरे डुग्गू को फिर कुछ नहीं मिला, ये कैसे हो रहा है? डुग्गू को कुछ नहीं मिल रहा और डुग्गू तो उठाया जा रहा है मछली। देखो डुग्गू का ट्रक तो भरते जा रहा है मछली से। अरे डुग्गू का ट्रक तो भर भी गया मछली से बच्चों, लेकिन बुग्गू को तो कुछ नहीं मिला। बुग्गू का ट्रक तो खाली रह गया बच्चों। अरे डुग्गू बहुत खुश हो रहा है क्योंकि वो तो कंपटीशन जीत गया बच्चों। देखो डुग्गू अपना फिश लेके घर जा रहा है। देखो डुग्गू का ट्रक भी जा रहा है पीछे पीछे सारी मछलियां लेके। बुग्गू तो निराश होके घर जा रहा है बच्चों। अब क्या करेगा बुग्गू? बुग्गू के पास तो सिर्फ एक ही मछली है। इतना बड़ा ट्रक लेके आया था बुग्गू, लेकिन उसे तो मछलियां मिली ही नहीं। Subscribe for more content.